हो गया है, निकलो जल्दी देखो। उसको भी थोड़ा मजा ले लेने दीजिए, सारे आपके गैस मेरे ही लिए। अब तो मैं पता है मुझे क्या दिल हो रही है, अभी तो मैं ब्लॉग अपना बनाना शुरू कर रही थी, लेकिन अब तो मुझे दिल कर रही है ना, मैं वाकई में तुम्हारे मुंह में छोड़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम हो गया आप लोग का सभी ब्लॉग्स पे। तो कैसे हैं आप लोग, उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो जैसे कि अभी मैं अपने काम से फारिग हुई हूँ और मेरे दिमाग में कुछ चल रही थी, तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं आज मैं एक बार प्रैंक करती हूँ अपनी बेटी के साथ। और मुझे तो हंसी आ रही है सोच सोच करके कि ये प्रैंक जो मैं आज करने जा रही हूँ वो थोड़ा सा नहीं, वो काफ़ी फ़नी है। और मुझे पता नहीं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेरे बारे में क्या सोचेंगे। बहुत लोग को हंसी भी आएगी और बहुत लोग सोचेंगे कि लग रहा है इसका दिमाग वाकई में ख़राब हो गया है। लेकिन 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 ठीक है, चलिए मैं आप लोग को बताती हूँ कि वो प्रैंक क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और हाँ, मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, आज जो प्रैंक मैं करने जा रही हूँ वो है एक फार्टिंग प्रैंक। आप लोग को तो सुन करके ही हंसी आ रहा होगा, लेकिन मैं ये रियल में नहीं करूँगी। मैं एक ऐप के थ्रू ये करूँगी। आप लोगों को तो पता ही होगा कि आजकल मोबाइल में बहुत सारे ऐसे ऐप हैं जिसमें से फाइटिंग वॉइस साउंड वगैरह जो है वो निकलती है, तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। और लेकिन मैं रखूँगी कहाँ, एक काम करती हूँ, पॉकेट चाहिए क्योंकि ऊपर पोर्शन में तो रख नहीं सकती हूँ कहीं पे भी, तो मैं नीचे पॉकेट वाला पैंट पहन लेती हूँ। तो मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद चेंज कर। मैंने अपना जो पैंट है ये वाला, मैंने पॉकेट वाला ये चेंज कर लिया है और अब मैं जा रही हूँ फ़ोन को रखने अपने पॉकेट में अंदर स्टार्ट करके, और वो बैठी हुई है हॉल रूम में। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या कर रही हो यहाँ बैठ करके? 9 बजे का इंतजार। क्यों 9 बजे क्या हो? ओ अच्छा, बिग बॉस। खाना खाऊंगी, बिग बॉस, बिग बॉस। फिर सो जाऊंगी। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है, अभी तो 9 नहीं बजा है। आज हम पराठा बनाए हैं तुम्हारे लिए। क्यों? पराठा और कीमा बना है, खूब अच्छा कीमा बनाए, कीमा का स्टू बनाए हैं। नहीं, मैं कीमा के साथ नहीं खाती हूँ पराठा। एक तो मुझे सर्दी भी हुई है, इतनी अनोइंग फील हो रही है, ऊपर से आपने पराठा बना दिया है। क्या कर रही है? कहाँ कुछ कर रहे हैं, कुछ नहीं। क्या कर रही है? कहाँ कुछ किए हैं। बदबू आ रहा है। गैस हो गया पेट में। गैस हो गया। ये सब मत करिए मेरे बगल में बैठ के। A few moments later. कहाँ मैंने रख दिया पता है कहाँ पे, वहीं पे तो रखी हुई थी, गिरी तो नहीं थी कुछ। पूरी गंदी चाहिए ना बाथरूम। अरे मेरा पेट बहुत दर्द हो रहा है, गैस हो गया बाथरूम, पेट में, गैस हो गया मेरा। तो गैस का दवा खा के बाथरूम में जाके अपना गैस छोड़िए, निकालिए। मैं यहाँ पे बैठ के अपना गैस ये कर रही है। मेरा पेट दर्द हो रहा है आज, पता नहीं क्या खाया मैंने, तो कुछ खाया भी नहीं दोपहर में, आज सिर्फ चावल दाल खाई थी मैं। और शाम को सिंघाड़ा कौन खाया? आपका हिस्सा मैंने खाया क्या? हाँ, आज तो मैंने सिंघाड़ा खाया ना। अच्छा, खा लीजिए गैस का दवा, मीठा पी लीजिए। छी यार, छी छी। क्या चीची, ये तो नेचुरल है। इतना नेचुरल नहीं है। अब देखिए मेरे पीछे पीछे मत आइए आप। तो फ्रेंड्स, मैंने कैमरा को फिट कर दिया है और अब मैं उसे हॉल रूम से भेजती हूँ इस रूम में और करती हूँ प्रैंक को कंटिन्यू। आज इतना टायरिंग था डे। सही में बहुत टायरिंग था डे। भूख लगी तो मुझे, कुछ है ही नहीं खाने को, बिस्किट खा रही हूँ। हाइड एंड सीक अब मत लाया करिए, पता नहीं ब्रांड कैसे खा लेता है ये। मेरे तो आज सिंघाड़ा खा करके मेरे पेट में इतनी दर्द हो रही है ना, गैस निकल रही है पेट से बहुत।
पेट बहुत दर्द हो रही है। गैस का दवा खा लीजिए। खा लूंगी। दिस इज एबनॉर्मलिटी। आप इतना क्यों काट रही हैं? पात रही हूँ। हाँ, तो ये पात तो नेचुरल है आपके का। इतना सारा एक साथ अरे नहीं। तुम्हें पता, अब मुझे पाद आ रही है तो मैं पादू नहीं। पादने में भी रुकावट है क्या मेरी? हद करके रखी हो, मेरी गैस बन रही है पेट में। मैं क्या करूं? बदबू आएगी अब। मैं क्या करूं? जाके नहीं, गैस की दवा खाइए। जो जिसपे आवाज होती है उसपे बदबू नहीं होती है। एक्सपीरियंस लगती है काफी। क्यों सुना है क्या आपने किसी जो का? साइलेंट वाली होती है ना वो जहरीली होती है। नहीं, मैंने पापा का देखा है बहुत बार। मुझे एक्सपीरियंस है। वो रात को सोते हैं बहुत गैस छोड़ते हैं और सुबह उठते भी है तो बहुत गैस छोड़ते हैं। मम्मी जाइए ना, हटिए ना, बाथरूम जाके पादिए ना। अब मुझे फाट आ रही है तो मैं बाथरूम जा करके करूं? तो इतना बदबू इतना सारा आ रही है, इसका मतलब आपको बाथरूम में जरूरत है। हो सकता है बैठिए, थोड़ी देर निकलेगी आपके अंदर। अभी इब्राहिम है बाथरूम में, वो निकलता तो फिर मैं बाथरूम जाऊंगी। फैन तुम ऑन की हो? छी! क्या हो गया छी? इसमें छी वाली क्या बात है? मेरे मुंह पे आके क्यों छोड़ रही हैं आप गैस? मैं तुम्हारे मुंह पे नहीं छोड़ रही हूँ। अब मैं यहाँ खड़ी हूँ, निकल गई तो मैं क्या करूँ? ये सब चीज क्या कंट्रोल की होती है? और ऐसे भी डॉक्टर कहते हैं कि अगर आपको गैस वैस आया करे तो रोकना नहीं चाहिए, वरना और आपको गैस की प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हॉल रूम में जाके चलिए और अपना गैस निकालिए। कमरे में मेरे साथ क्यों आ रही हैं? ठीक है, मैं बैठ मैं फैन कम कर रही थी, स्लो कर रही थी। ठीक है। Two 2,000 years later. छी छी क्या हुआ है आज? पूरा साल का ही आज निकाल देंगी क्या? तो सारा ये राज तुम्हारे ऊपर, दिल तो कर रही है कि मैं तुम्हारे सर पे आकर के बैठ जाऊं आज। इसमें मैंने क्या किया? मुझे तो गुस्सा आपके ऊपर होनी चाहिए कि ये सब आप क्या हरकतें कर रही हैं। प्लीज गेट आउट ऑफ द रूम। शट अप। महक रहा है क्या? हाँ। लग रहा फिर होगा। छी यार छी। अब तो बहुत बड़ा वाला बन रहा है पेट में। पेट हल्का हो गया मेरा। मजा आ गया। पेट वाकई में बहुत हल्की हो गई मेरी, पता है? देखो कितना पसीना। और बाकी है क्या? नहीं, अब लग रहा नहीं होगी। चलो अल्हम्दुलिल्लाह, हल्की तो हुई इतने मुझे सहन करने के बाद। मैं सोच रही हूँ कपड़ा चेंज कर लूँ। जाइए कर लीजिए। जा रही हूँ कपड़ा चेंज कर। मुझे तो आज बहुत गर्मी लग रही है, पंखे का कुछ असर नहीं हो रही है। It's not funny. It is gross. You know that? Later. वो बहुत ज़्यादा चिढ़ गई है मुझसे और जाकर के हॉल रूम में बैठी है। बस एक लास्ट बार और उसके साथ मैं मजाक करती हूँ। चलिए।
वो बैठी हुई है, क्या कर रही हो यहाँ पे बैठी हुई हो अकेले, और वो भी आपसे दूर। बिना लाइट का बैठी हुई हो। क्यों मुझसे दूर? अब मैं क्या गंदी हो गई हूँ? हाँ, You are gross. मैं क्या इतनी गंदी हूँ क्या जो तुम मुझसे दूर बैठी हुई You हो? are gross. शट अप। You are gross. Okay, hear me out. Because this is not normal. I think you should go to your toilet and you just should sit there for like a minute or two and just let that thing inside your stomach get out. And अगर नहीं है तो जो आप इतना कर रही है, मैं वहाँ बैठी हुई थी पूरे दिन, आज मैं इतनी बिजी थी, वहाँ पे मैं बैठी, उसके बाद आप वहाँ आके आप मेरे साथ ये सब हरकत कर रही हैं। तो ये क्या मैं जानबूझ कर रही हूँ? और बाथरूम में तो तुम्हारा भाई घुसा हुआ है, तो मैं कैसे जाऊँ? जबरदस्ती बात कर रही हो ऐसा? आप यहाँ ये सब हरकतें कर रही है, अब मैं यहाँ आई हूँ, अब यहाँ पे भी शुरू कर दीजिए। हाँ, फुल स्टॉप क्या लगाएंगे, कॉमा है ना, क्या मेरे बात को क्या सपोर्ट दे रही है ना। अब मैं क्या करूँ, बोलो ना, मुझे इतनी गैस बन रही आइए है। ना, मैं अपना मुंह आपके उसमें लगा देती हूँ, मेरे मुंह में ही आप कर दीजिए। आप वहाँ जाके बैठिए ना, आप यहाँ क्यों बैठी हैं? ना सुनो ना, तुम्हारी मम्मी को ना क्या हो गया है, निकलो जल्दी, देखो उसको भी थोड़ा मजा ले लेने दीजिए। सारे आपके गैस मेरे ही लिए। नहीं, उनका पेट में गैस हो गया, उनको बाथरूम में जाना तुमको है। पता नहीं है कि बाथरूम में आवाज नहीं दिलाया जाता है किसी को? तो आपको पता नहीं है कि किसी के सामने इतना गैस नहीं छोड़ा जाता है। अब मेरा आ रहा है तो मैं क्या आप एक करूं? कोने में घर के चले जाइए और वहाँ पे निकालिए, आप मेरे अगल बगल वाह घूम के वाह क्यों वाह निकाल वाह रही हैं? वाह वाह। वो अब तो अच्छी मुझे चीज़- मालूम है क्या दिल हो रहा है। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे से मेरी नाक बंद है कि अब तो मैं, पता है मुझे क्या दिल हो रही है? अभी तो मैं ब्लॉग अपना बनाना शुरू कर रही थी, लेकिन अब तो मुझे दिल कर रही है ना, मैं वाकई में तुम्हारे मुंह में छोड़ दूं। ऐसा लगा मेरा पाद? गुड वन। ये मैंने तुम्हारे साथ प्रैंक किया था। तो फ्रेंड्स, मेरा जो प्रैंक था इस क्या बार भी prank सक्सेसफुल किया था? हो गया। मैं थोड़ी ना पाद वाद रही थी यार, तुम्हारा दिमाग सही है क्या? और मैंने कोई समोसा वगैरह पापा लेकर आए थे, लेकिन मैंने खाया नहीं था। प्लीज प्लीज खाई थी आप, अब एक ही नहीं, नहीं, नहीं। एक पीस खाई थी आप। तो हाँ, ये जो एक था piece ये खाई फाइटिंग थी आप। प्रैंक था, और ये प्रैंक में मैं बहुत गंदा सक्सेस, प्रैंक था, बहुत ग्रॉस जो भी था, ये गंदा था, शंदा था, जो भी था फ्रेंड्स, लेकिन हो गई मैं सक्सेसफुल इस प्रैंक में। और आई होप कि आपको वीडियो मेरा बहुत है। मेरी वो कमरे से इस कमरे। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और मेरी बेटी जो है, अब मैं जा रही हूँ उसके ऊपर रियल का पार्ट जो है वो छोड़ दे।